लड़के जंगल में शिकार के लिए जा रहे होते हैं, तभी उन्हें पहाड़ के बीच से धुआं निकल रहा दिखाई देता है। तभी दोनों लड़के उसके पास जाते हैं और उसको देखने के बाद वो दोनों लड़के डर कर वहाँ से भाग जाते हैं। थोड़ी देर के बाद वो दोनों लड़के अपने दोस्तों के साथ वहाँ पर आते हैं। वो सभी डरे हुए होते हैं। तभी उनमें से एक उसके पास जाकर उसके बिल में हाथ डालकर उसे निकालने की कोशिश करने लगता है, लेकिन उसको निकालने के बजाय वह जानवर उसको ही अंदर खींच लेता है। फिर थोड़ी देर बाद वह लड़का उसमें से अपना जान बचाकर बिल से बाहर निकल आता है। फिर सभी दोस्त मिलकर उसके बिल में रस्सी डालकर उसे निकालने की कोशिश करने लगते हैं। बिल के अंदर ऐसा क्या था, ये जानने से पहले अगर आप भी अपनी मम्मी से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप अपने पापा से प्यार करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में आई लव मॉम डैड जरूर लिखना। सभी दोस्त मिलकर बिल से एक बड़े से सांप को बाहर निकालते हैं, जिसकी सुरक्षा वो गोरिल्ला कर रहा था।